आज मैं आपको एक ऐसे खतरनाक पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे उखाड़ते ही वह इंसानों की तरह चीखने लगता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मैंड्रक पौधे के बारे में। यह पौधा न सिर्फ अपनी विचित्रता के लिए प्रसिद्ध है बल्कि एक खतरनाक मिथक से भी जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि जब इसे कोई उखाड़ता है तो इससे इंसानों की जैसी रोने की आवाजें आती है और जो भी इंसान इसकी रोने की आवाज को सुनता है उसकी तुरंत ही मौत हो जाती है। सदियों से मैंड्रक पौधा जादू और रहस्यों से घिरा हुआ है। तो क्या आप इसके बारे में पहले जानते थे? हमें कॉमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा।